Hello dear students, welcome to the class. In today's class we are going to read Bihar Board Book Blossom Part 5th, Class 5th, Lesson 2nd, The Smell of Bread and the Sound of Money. The smell of bread, रोटी की महक और the sound of money और पैसे की खनक, पैसे की आवाज़. Have you ever been to a shop selling bakery item? Have you ever been? क्या कभी आप गए हैं to a shop, उस दुकान पे selling bakery items, जो कि बेकरी के सामान को बेचते हैं. Have you smelt the delicious product there? Have you smelt? क्या आपने सूंघा है? द डिलीशियस प्रोडक्ट देयर, वहाँ पर स्वादिष्ट उत्पादों को क्या आपने सूंघा है? हाउ डिड यू फील, आपको कैसा लगा, आप कैसा अनुभव किए? देयर वॉज वंस ए स्टिंगी बेकर बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड. देयर वॉज वंस ए स्टिंगी बेकर, स्टिंगी कंजूस, बेकर जो बेक करके चीज़ों को बनाता हो, जैसे बिस्किट, केक, पाव रोटी वगैरह. बट ही बेक्ड डिलीशियस ब्रेड, डिलीशियस स्वादिष्ट, ब्रेड पाव रोटी, बेक्ड बनाना, पकाना, उसको बेक करके बनाना. एक समय एक कंजूस बेकर था, लेकिन उसने बहुत ही स्वादिष्ट ब्रेड बनाया था या बनाता था. देयर वॉज ए पुअर मैन, अब एक गरीब आदमी था. ही विश्ड टू एंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी. देयर वॉज ए पुअर मैन, एक गरीब आदमी था. ही विश्ड, वो ये आशा करता था, वो ये चाह रखता था, वह चाहता था टू एंजॉय स्वीट स्मेलिंग ब्रेड, वो मीठे स्मेल वाली रोटी को एंजॉय करना चाहता था, खाना चाहता था. बट ही डिड नॉट हैव एनी मनी, लेकिन उसके पास कोई पैसा नहीं था. सो ही वुड स्टैंड आउटसाइड द बेकरी एवरी डे enjoying the nice smell of baking bread. So, इसलिए he would stand outside the bakery every day, प्रत्येक दिन वो बेकरी के, जहाँ पर ये पाव रोटी, केक वगैरह बनते थे, उस दुकान के बाहर ये प्रत्येक दिन खड़ा हो जाता था. enjoying the nice smell of baking bread, और ब्रेड पकते हुए अच्छे से स्मेल को, अच्छी सी महक को वो एंजॉय करता था, वो उसका मजे लेता था. द बेकर वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर मैन. बेकर जो पाव रोटी बनाने वाला आदमी था, वॉज वेरी एंग्री विथ द पुअर मैन, ये गरीब आदमी से वो बहुत ही गुस्सा था. एंग्री, गुस्सा. ही फेल्ट दैट एनीवन who smelt his delicious product should pay for the smell. He felt, उसको ऐसा लगता था, उसको ऐसा महसूस होता था कि that कि anyone, कोई भी, जो, who का मतलब है जो, smelt his delicious products, जो उसके स्वादिष्ट उत्पादों को स्मेल करता है, सूंघता है, शुड पे फॉर द स्मेल, उसके लिए उसको पैसे भरने चाहिए, उसको उसके लिए चुकता करना चाहिए. सो ही टुक द पुअर मैन टू द कोर्ट, और इसलिए उस आदमी ने, उस बेकर ने पुअर मैन को, गरीब आदमी को कोर्ट में, कचहरी में ले गया. द जज हर्ड द बेकर्स कंप्लेन पेशेंटली. जज, न्यायाधीश ने हर्ड, सुना, बेकर्स
जो पाव रोटी बनाने वाला आदमी था उसका कंप्लेंट, शिकायत, पेशेंटली का मतलब धैर्यपूर्वक। न्यायाधीश ने बेकर की शिकायत को धैर्यपूर्वक सुना। देन ही आस्क्ड द पुअर मैन, डू यू हैव एनी मनी? तब उसने गरीब आदमी से पूछा, डू यू हैव एनी मनी? क्या तुम्हारे पास कोई पैसा है? The poor man searched his pocket and produced 2 small coins. The poor man searched, खोजा, his pockets, अपनी पॉकेट में उसने खोजा, and produced, और उसने उपलब्ध किया, 2 small coins, 2 छोटे छोटे सिक्के उसने उपलब्ध किया। This is all the money I have, he said to the judge. उसने जज से, न्यायाधीश से कहा, दिस इज ऑल मनी आई हैव, यही सब है जो मेरे पास है, यही सारा पैसा है जो मेरे पास है। द जज टुक द मनी फ्रॉम द पुअर मैन, न्यायाधीश ने गरीब आदमी से वो सिक्के ले लिया, वो पैसे ले लिया। द बेकर वॉज डिलाइटेड, बेकर जो था वो बहुत ही खुश था। डिलाइटेड का मतलब होता है खुश, बहुत ही खुश था। ही स्माइल्ड एंड ईगरली हेल्ड आउट हिज हैंड टू टेक द मनी फ्रॉम द जज। ही स्माइल्ड, उसने मुस्कुराया, एंड ईगरली, और बहुत ही उत्सुकता से, ईगरली का मतलब उत्सुकता से, बहुत ही उत्सुकता से, हेल्ड आउट हिज हैंड, उसने अपने हाथ को आगे बढ़ाया, टू टेक द मनी फ्रॉम द जज, न्यायाधीश से उस पैसे को लेने के लिए उसने बड़ी ही उत्सुकता से अपने हाथों को आगे बढ़ाया। बट द जज डिड नॉट गिव मनी टू द बेकर, लेकिन न्यायाधीश ने उस पैसे को बेकर को नहीं दिया। ही ओनली जिंगल्ड द कॉइन्स टुगेदर, ही ओनली, जिंगल्ड का मतलब होता है खनखनाया, बजाया, उन्होंने केवल उन सिक्कों को एक साथ, टुगेदर का मतलब होता है एक साथ, उन सिक्कों को ऐसे खनखनाया, बजाया। He then returned them to the poor man, saying punishment should fit the crime. He then, तब उसने, return, वापस कर दिया, them, उन पैसों को, to the poor man, इसके बाद उन्होंने, न्यायाधीश ने उन पैसों को गरीब आदमी को वापस कर दिया, saying, यह कहते हुए, punishment should fit the crime, पनिशमेंट जो है, जो सजा है, वो क्राइम, जो अपराध है, उसके लिए बिल्कुल फिट है, बिल्कुल सटीक है। द प्राइस फॉर द स्मेल ऑफ ब्रेड शुड बी द साउंड ऑफ द मनी, द प्राइस, कीमत, फॉर द स्मेल ऑफ द ब्रेड, जो ब्रेड की सुगंध की कीमत है, उसके लिए, शुड बी द साउंड ऑफ द मनी, मनी का जो खनक है, जो आवाज़ है, वही काफ़ी होता है। तो आपने देखा कि जो रोटी की सुगंध की जो कीमत है, उसके लिए क्या है, पैसे की खनक, पैसे की आवाज़ काफ़ी होती है, उसके लिए कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं होता है। तो जैसे को तैसा मिल गया। प्यारे बच्चों, उम्मीद करते हैं ये कहानी आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर कहानी अच्छे से आपको समझ में आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस लेसन को आप अपने से फिर से एक बार अच्छे से रीडिंग करेंगे, रीडिंग करने की प्रैक्टिस करेंगे। मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में, तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए। टेक केयर, बाय बाय।